ਬੱਚੇ ਆਪਾਂ ਕੱਲ ਦੀ ਕਲਾਸ ਵਿੱਚ ਬੋਲੀ ਵਾਰਤਕ ਲੇਖ ਦੇ 1 ਮਾਰਕ ਕੁਐਸਚਨਸ ਕੀਤੇ ਸੀ ਲੇਖਕ ਦੇ ਬਾਰੇ 5-6 ਕੁਐਸਚਨ ਕੀਤੇ ਪਹਿਲਾਂ ਲੇਖਕ ਦੇ ਬਾਰੇ 2-3 ਕੁਐਸਚਨ ਹੋਰ ਲਿਖੋ ਲੇਖਕ ਗੁਰਬਖਸ਼ ਸਿੰਘ ਪ੍ਰੀਤਲੜੀ ਜਿਸ ਦਾ ਇਹ ਲੇਖ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਬੋਲੀ ਲੇਖਕ ਗੁਰਬਖਸ਼ ਸਿੰਘ ਪ੍ਰੀਤਲੜੀ ਨੇ ਮਾਸਿਕ ਪੱਤਰ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਸੀ ਪ੍ਰੀਤਲੜੀ ਕਦੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਗੁਰਬਖਸ਼ ਸਿੰਘ ਪ੍ਰੀਤਲੜੀ ਦਾ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਮਾਸਿਕ ਪੱਤਰ ਦਾ ਮਾਸਿਕ ਪੱਤਰ ਕਿਹੜਾ ਸੀ ਪ੍ਰੀਤਲੜੀ ਕਦੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ 1933 ਵਿੱਚ 1933 ਨੈਕਸਟ ਕੁਐਸਚਨ ਲੇਖਕ ਦੀਆਂ ਪ੍ਰਸਿੱਧ ਰਚਨਾਵਾਂ ਪ੍ਰਮੁੱਖ ਰਚਨਾਵਾਂ ਦੇ ਨਾਮ ਨਾਮ ਲਿਖੋ ਟੇਬਲ ਬਣਾ ਕੇ ਪ੍ਰਸਿੱਧ ਰਚਨਾਵਾਂ ਦੇ ਨਾਮ ਕੁਐਸਚਨ ਕਿਵੇਂ ਆਏਗਾ ਕਿ ਕਿਹੜੀ ਰਚਨਾ ਗੁਰਬਖਸ਼ ਸਿੰਘ ਦੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜਾਂ ਇੱਕ ਰਚਨਾ ਦਾ ਨਾਮ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਕਿ ਕਿਹੜੇ ਲੇਖਕ ਦੀ ਹੈ ਪਹਿਲਾਂ ਰਚਨਾਵਾਂ ਦੇ ਨਾਮ ਲਿਖੋ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਰਿਲੇਟਡ ਫਿਰ ਮੈਂ ਕੁਐਸਚਨਸ ਕਰਵਾਉਂਦੀ ਹਾਂ ਨੰਬਰ 1 ਤੇ ਹੈ ਸਾਵੀਂ ਪੱਧਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਸਾਵੀਂ ਪੱਧਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਉਹਦੀਆਂ ਪ੍ਰਮੁੱਖ ਰਚਨਾਵਾਂ ਅਨੋਖੇ ਤੇ ਇਕੱਲੇ ਮੇਰੀਆਂ ਭੁੱਲ ਯਾਦਾਂ ਭਾਬੀ ਮੈਨਾ ਪ੍ਰੀਤਾਂ ਦਾ ਪਹਿਰੇਦਾਰ ਭਾਬੀ ਮੈਨਾ ਮੇਰੀਆਂ ਭੁੱਲ ਯਾਦਾਂ ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਪ੍ਰਮੁੱਖ ਰਚਨਾਵਾਂ ਨੇ ਹੁਣ ਕੁਐਸਚਨ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਕੋਈ ਹੋਰ ਰਚਨਾ ਵੀ ਰਹਿ ਗਈ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਲਿਖ ਲਈਏ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੀ ਰਾਸ ਇੱਕ ਹੋਰ ਰਚਨਾ ਹੈ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੀ ਰਾਸ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸਿੰਗਲ ਕੌਮਿਆਂ 'ਚ ਰੱਖੋ ਹੁਣ ਕੁਐਸਚਨ ਆਏਗਾ ਕਿ ਅਨੋਖੇ ਤੇ ਇਕੱਲੇ ਰਚਨਾ ਕਿਸ ਦੀ ਰਚੀ ਹੋਈ ਆ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਤੇਜਾ ਸਿੰਘ ਗੁਰਬਖਸ਼ ਸਿੰਘ ਪ੍ਰੀਤਲੜੀ ਡਾਕਟਰ ਬਲਬੀਰ ਸਿੰਘ ਗਿਆਨੀ ਗੁਰਦੇਵ ਸਿੰਘ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਲਿਖੋਗੇ ਗੁਰਬਖਸ਼ ਸਿੰਘ ਪ੍ਰੀਤਲੜੀ ਠੀਕ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਤੇਜਾ ਸਿੰਘ 'ਚ ਵੀ ਕੀਤਾ ਸੀ ਨਾ ਕਿ ਕਿਹੜੀ ਰਚਨਾ ਉਸਦੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਉਹਦੇ 'ਚ ਆਇਆ ਸੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੁਐਸਚਨ ਲੰਬੀ ਨਜ਼ਰ ਪਿਛਲਾ ਜਿਹੜਾ ਟੈਸਟ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਤੁਸੀਂ ਆਇਆ ਸੀ ਨਾ ਬੇਟੇ ਸਭ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਰਚਨਾਵਾਂ ਦੇ ਨਾਮ ਆਉਂਦੇ ਸੀ ਉਹਦੇ 'ਚ ਲੰਮੀ ਨਜ਼ਰ ਜਿਹੜੀ ਸੀ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਤੇਜਾ ਸਿੰਘ ਦੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਤੁਸੀਂ ਆਂਸਰ ਕੀਤਾ ਸੀ ਸਹੀ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਤਕਰੀਬਨ ਸਭ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਆਂਸਰ ਉਹ ਠੀਕ ਹੋਇਆ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਇਹ ਰਚਨਾਵਾਂ ਦੇ ਨਾਮ ਨੇ ਜਾਂ ਕੁਐਸਚਨ ਆਏਗਾ ਸਾਵੀਂ ਪੱਧਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਰਚਨਾ ਕਿਸ ਦੀ ਲਿਖੀ ਹੋਈ ਹੈ ਜਾਂ ਕਿਹੜੀ ਰਚਨਾ ਪ੍ਰੀਤਲੜੀ ਦੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਲੰਮੀ ਨਜ਼ਰ ਆਰਸੀ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਇੱਕ ਇਰਰੈਲੇਵੈਂਟ ਉਹ ਬਾਕੀ 3 ਨਾਮ ਇਹ ਆ ਗਏ ਤੁਸੀਂ ਨਾਮ ਸੁਣੇ ਹੋਣਗੇ ਤਾਂ ਪਤਾ ਹੋਏਗਾ ਫਾਰ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਊੜਾ ਆਪਸ਼ਨ ਦਿੱਤੀ ਸਾਵੀਂ ਪੱਧਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਐੜਾ ਆਪਸ਼ਨ ਹੈ ਮੇਰੀਆਂ ਭੁੱਲ ਯਾਦਾਂ ਥਰਡ ਆਪਸ਼ਨ ਇਜ਼ ਭਾਬੀ ਮਹਿਣਾ ਫੋਰਥ ਆਪਸ਼ਨ ਇਜ਼ ਆਰਸੀ ਕਿਹੜੀ ਰਚਨਾ ਉਹਦੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਆਰਸੀ ਇਹਨਾਂ ਰਚਨਾਵਾਂ ਦੇ ਨਾਮ ਮਾਈਂਡ 'ਚ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਹੈ ਨਾ ਹੈ ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਵਾਰਤਕ ਲੇਖ 2 ਹੀ ਵਾਰਤਕ ਲੇਖ ਹੈ ਕਿਹੜਾ ਕਿਹੜਾ ਘਰ ਦਾ ਪਿਆਰ ਤੇ ਇੱਕ ਬੋਲੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਲੇਖਕ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਰਚਨਾਵਾਂ ਦੇ ਨਾਮ ਲਰਨ ਕਰਨੇ ਜ਼ਰੂਰੀ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਹੁਣੇ ਕਰ ਲਓ 6 ਰਚਨਾਵਾਂ ਆਪਾਂ ਲਿਖਿਆ ਸਾਵੀਂ ਪੱਧਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਅਨੋਖੇ ਤੇ ਇਕੱਲੇ ਭਾਬੀ ਮਹਿਣਾ ਪ੍ਰੀਤਾਂ ਦਾ ਪਹਿਰੇਦਾਰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੀ ਰਾਸ ਤੇ ਪ੍ਰੀਤਾਂ ਦਾ ਮੇਰੀਆਂ ਭੁੱਲ ਯਾਦ ਠੀਕ ਹੈ ਬੱਚੇ ਡਨ ਨੈਕਸਟ ਕੁਐਸਚਨ ਇਜ਼ ਆਤਮਿਕ ਸੁੰਦਰਤਾ ਨੂੰ ਕਿਸ ਤੋਂ ਪਛਾਣਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ ਤੋਂ ਯੈਸ ਆਤਮਿਕ ਸੁੰਦਰਤਾ ਨੂੰ ਕਿਸ ਤੋਂ ਪਛਾਣਿਆ ਜਾਂਦਾ ਬੋਲੀ ਤੋਂ ਉੱਥੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਆ ਗਿਆ ਤਜਰਬੇ ਆ ਗਏ ਅਕਲ ਆ ਗਈ ਸਾਰੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਮਿਲਦੀਆਂ ਜੁਲਦੀਆਂ ਆਪਸ਼ਨਸ ਨੇ ਅਕਲ ਤੋਂ ਪਛਾਣਿਆ ਜਾਂਦਾ ਬੋਲੀ ਤੋਂ ਪਛਾਣਿਆ ਜਾਂਦਾ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ ਤੋਂ ਕਿ ਤਜਰਬੇ ਤੋਂ ਬੋਲੀ ਤੋਂ ਕਿਉਂਕਿ ਬੋਲੀ ਆਤਮਾ ਦੀ ਤਸਵੀਰ ਹੈ ਚਿੱਤਰ ਹੈ ਇਸ ਕਰਕੇ ਆਤਮਾ ਦੀ ਪਛਾਣ ਕਿਸ ਤੋਂ ਹੋਣੀ ਹੈ ਬੋਲੀ ਤੋਂ ਹੋਣੀ ਹੈ ਆਤਮਾ ਦੀ ਪਛਾਣ ਕਿਸ ਤੋਂ ਲਗਾਈ ਜਾ ਸਕਦੀ ਹੈ ਬੋਲੀ ਤੋਂ ਨੈਕਸਟ ਕੁਐਸਚਨ
दिल की दौलत की हन, दिल की दौलत दियां मोहरां किन्हां नूं कहा गया, दिल की दौलत दियां मोहरां कौन दसेगा? सेम ऑप्शन, बोली, तजर्बा, लफज, यस लफज, दिल की दौलत दियां मोहरां किन्हां नूं कहा गया? लफज। नेक्स्ट क्वेश्चन इज सिर्फ गल की है, तुसीं मेन आंसर ते फोकस करो, बाकी जड़ियां इररेलेवेंट ऑप्शन होंगी तुहानू अपने आप पता लग जाने, ठीक है। नैक्सट क्वेश्चन है, जिंदगी विच सब तो कीमती पड़ा केड़ा है? हाँ, जिन्हों पड़ा दा मीनिंग पता, जिंदगी विच सब तो कीमती पड़ा, बचपन, जवानी, बुढ़ापा जां अधखड़ उम्र? बचपन, नोट करो बच्चे, दिलप्रीत, जिंदगी का सब तो कीमती पड़ा, ऐसा बच्चा ने नोट कर लिया बेटे रचनावां, जिंदगी का सब तो कीमती पड़ा लेखक के अनुसार बोली लेख विच केड़ा दस्या गया? बचपन, बचपन सब तो कीमती समय। अच्छा, कल क्वेश्चन एक किया, कौन दसेगा आंसर? केड़ी चीज है जेड़ी मन ते उकर जाए तो कदे भुलदी नहीं है? लफज, मन ते उकरे हुए लफज कदे नहीं भुलदे, मन ते उकरे हुए लफज कदे नहीं भुलदे। देखिए ना, तुसी कल दी क्लास जिन्होंने सुनिया होया तो उन्होंने याद रहेगा, ये बेस से अज का टेस्ट होना, ध्यान नाल करियो आंसर। अच्छा, केड़ी चीज दे नाल असी जिंदगी दी मंडी विच विचरदे हां, जिंदगी दी मंडी विच की चलांदे हां, केड़े सिक्के ते नोट चलदे ने? लफज, लफज जड़े ने बोली दे सिक्के ते नोट हन, ये भी नोट करो, क्वेश्चन नहीं आया ना बहुत सारे बच्चों, बोली दे सिक्के ते नोट की हन? लफज, जिंदगी विचली मंडी विच असी केड़े सिक्के ते नोटा नाल चलते हाँ? लफजां दे, ये इसे फॉर्म च आ सकते हैं क्वेश्चन, केड़े सिक्के ते नोट चलांदे आपां जिंदगी रूपी मंडी विच? लफ्ज़ां दे, जो जे आपां लफ्ज़ बोलदे आ ना उहनां नाल असीं जिंदगी च विचरदे आ, उहदे अकॉर्डिंग साडी जिंदगी खूबसूरत बनदी है जां अच्छी नहीं भी बनदी। जे साडे लफ्ज़ कुरखत ने तां असीं उहदे करके अपना इंप्रैशन बैड पाने आ, ते लफ्ज़ां करके तां बोली विकसित हुंदी है, ठीक है। नैक्सट क्वेश्चन, साडियां वफावां ते दोस्ती नूं कौन मजबूत बनांदा है? साडियां वफावां, वफावां की हुंदियां ने, कोई दस सकदा है? वफा, वफा दा ओपोजिट गद्दारी हुंदा ना, वफादारी, गद्दारी। साडियां वफावां ते दोस्ती नूं मजबूत कौन करदा है? यस, दोस्ती नूं बोली मजबूत बनांदी है। क्वेश्चन की आएगा, दोस्ती अते वफावां नूं कौन मजबूत बनांदा है? बोली, साडी बोली। बोली दी अमीरी नूं विकसित करन विच किन्ना दा वड्डा हथ है? बोली दी अमीरी नूं विकसित करन विच किसी अहम भूमिका है? रिश्तेदारां दी, गुआंढियां दी, समाज दी, वड्डियां दी? यस, वड्डियां दी। हुण नाल नाल मिलदे जुलदे ऑप्शन तो अपने आप बना लेनी है ना असी, जिन्हें क्वेश्चन फ्रेम करने आ तो अपने आप नाल मिलदियां जुलदियां ऑप्शन बन गया कि गुआंढियां दी है, समाज दी है, रिश्तेदारां दी है, भैन भरावां दी है जां वड्डियां दी है। बोली दी अमीरी नूं विकसित करन विच किसी अहम भूमिका बेटे? वड्डियां दी। तुसीं सिर्फ इन्ना ही लिखना है, बोली दी अमीरी नूं विकसित करन लई वड्डियां दी अहम भूमिका। तुसीं इहनूं पता किवें लिखो, प्रमुख नुक्ते नहीं होंदे जिवें इंपॉर्टेंट फैक्ट्स, उवें बना के लिखो, एक पासे क्वेश्चन लिख लिया नाल क्वेश्चन दी फॉर्म च लिखो जां उदां ही लिखो। किवें लिखोगे? बोली दी अमीरी नूं विकसित करन विच अगे हाइफन पा के वड्डियां दी अहम भूमिका, इह तुहानूं याद रहेगा, मीनस वन मार्क क्वेश्चन किसी भी फॉर्म च आ जाए। वड्डियां दी अहम भूमिका कित्थे है? बोली दी अमीरी नूं विकसित करन विच, ठीक है। जिहड़े वड्डे लोक वड्डे घर दे वड्डे बच्चों का ध्यान नहीं रखते, उन्होंने जिंदगी क्यों जी होंगी है?
ਗਲਤ ਕੁਐਸਚਨ ਕਰਵਾਇਆ ਸੀ ਕਿ ਇਹ ਜੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜ਼ਿੰਦਗੀ। ਹੁਣ ਦੇਖੋ ਤੁਸੀਂ ਖੂਬਸੂਰਤ ਬੋਲੋ ਨੀਰਸ ਜਾਂ ਬੇਸਵਾਦੀ ਕੰਗਾਲ ਕੰਗਾਲ ਉਹ ਦਿਨੋ ਦਿਨ ਕੰਗਾਲ ਹੁੰਦੇ ਜਾਂਦੇ ਹਨ। ਜੇ ਵਰਡ ਸੁਣਿਆ ਹੋਇਆ ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਕਰੋਗੇ ਆਪਸ਼ਨ ਦੱਸ ਕੇ ਉਦਾਂ ਤੁਸੀਂ ਆਂਸਰ ਨਹੀਂ ਦੇ ਪਾਏ, ਪਰ ਜੇ ਆਪਸ਼ਨ ਦੱਸੀ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਮਾਇੰਡ ਸਟ੍ਰਾਈਕ ਕਰ ਜਾਏਗਾ ਕਿ ਆਏ ਆਂਸਰ ਮੈਂ ਸੁਣਿਆ ਹੋਇਆ। ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਿਨੋ ਦਿਨ ਕੰਗਾਲ ਹੁੰਦੀ ਜਾਂਦੀ। ਨੈਕਸਟ ਕੁਐਸਚਨ, ਕਿਹੜੇ ਲੋਕ ਦਿਲਚਸਪ ਸਮਝਦਾਰ ਸਿਆਣੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ? ਗੁੰਗੇ ਬੋਲੇ ਅੰਨੇ ਯੈਸ ਜਾਂ ਵਿਦਵਾਨ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ। ਦੇਖੋ ਚਾਰ ਆਪਸ਼ਨ ਆ ਗਈਆਂ, ਅੰਨੇ ਗੁੰਗੇ ਬੋਲੇ ਤਾਂ ਇੱਕੋ ਜਿਹੀਆਂ ਹੋ ਗਈਆਂ ਨਾ, ਤਾਂ ਕਿਹੜੇ ਹੈ? ਅੰਨੇ ਲੋਕ, ਸਿਆਣੇ ਤੇ ਸਮਝਦਾਰ, ਦਿਲਚਸਪ, ਠੀਕ ਹੈ। ਸਿਆਣੇ ਸਮਝਦਾਰ ਤੇ ਦਿਲਚਸਪ, ਇਹ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਕੱਲ ਦੀ ਕਲਾਸ ਚ ਕੁਐਸਚਨ ਕੀਤਾ ਸੀ। ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਮੁਹਾਵਰੇ ਘੱਗਾ ਭਾਗ, ਇੰਨੇ ਕੁਐਸਚਨ ਹੋ ਗਏ। ਕੱਲ ਦੀ ਕਲਾਸ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਬੋਲੀ ਦੇ 20-25 ਕੁਐਸਚਨ ਕੀਤੇ, ਅੱਜ 10 ਕੁਐਸਚਨ ਹੋਰ ਹੋ ਗਏ। ਇੰਨੇ ਕੁਐਸਚਨ 'ਤੇ ਫੋਕਸ ਕਰ ਲੈਣਾ, ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਤੁਸੀਂ ਚੈਪਟਰ ਨੂੰ ਥੋਰੋਲੀ ਰੀਡ ਕਰਨਾ, ਇੱਕ ਇੱਕ ਲਾਈਨ ਨੂੰ, ਠੀਕ ਹੈ। ਲੇਖ ਕਿਹਦਾ ਲਿਖਿਆ? ਗੁਰਬਖਸ਼ ਸਿੰਘ ਪ੍ਰੀਤਲੜੀ ਦਾ। ਉਹਦਾ ਮਾਸਿਕ ਪੱਤਰ ਵੀ ਪ੍ਰੀਤਲੜੀ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ, ਕਲੀਅਰ ਹੈ। ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਘੱਗਾ ਭਾਗ ਮੁਹਾਵਰੇ। ਹੁਣ ਮੁਹਾਵਰੇ ਕਰਨੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੈ? ਮੁਹਾਵਰੇ ਘੱਗਾ ਭਾਗ, ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਲਿਖੋਗੇ, ਮੁਹਾਵਰੇ, ਇੱਥੇ ਲਿਖੋਗੇ ਅਰਥ। ਮੁਹਾਵਰੇ ਲਿਖਣੇ ਵੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਚਾਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਕੁਐਸਚਨ ਆਉਣਾ ਅੱਜ ਦੀ ਟੈਸਟ ਵਿੱਚ। ਇੱਕ ਮੁਹਾਵਰਾ ਪੂਰਾ ਕਰੋ, ਇੱਕ ਮੁਹਾਵਰੇ ਦਾ ਅਰਥ, ਇੱਕ ਅਰਥ ਦਾ ਮੁਹਾਵਰਾ, ਇੱਕ ਸੈਂਟੈਂਸ ਦਿੱਤਾ ਉਹਦੇ 'ਚ ਬਲੈਂਕ ਦਿੱਤੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਉਹਦੇ 'ਚ ਢੁੱਕਵਾਂ ਮੁਹਾਵਰਾ ਭਰਨਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਸਮਝ ਆ ਗਈ? ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਦੇ 'ਤੇ ਫੋਕਸ ਕਰਨਾ? ਮੁਹਾਵਰੇ 'ਤੇ ਵੀ, ਉਹਦੇ ਅਰਥ 'ਤੇ ਵੀ। ਲਿਖੋ ਬੇਟੇ, ਫਸਟ ਲਿਖੋ ਘੁਸਰ ਮੁਸਰ ਕਰਨਾ, ਘੁਸਰ ਮੁਸਰ ਕਰਨਾ, ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨੀਆਂ, ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨੀਆਂ। ਹਾਂਜੀ ਭੂਮਿਕਾ, ਐਨੀ ਡਾਊਟ ਬੇਟੇ? ਭੂਮਿਕਾ, ਯੈਸ ਬੇਟੇ, ਜਿਹੜੇ ਫਸਟ ਟਰਮ ਦੇ ਟੈਸਟ ਹੈ ਸਾਰੇ ਹੀ ਗੂਗਲ ਫੋਰਮ 'ਤੇ ਆਉਣੇ ਆ ਹੁਣ, ਠੀਕ ਹੈ। ਸਾਰੇ ਟੈਸਟ ਤੁਹਾਡੇ ਗੂਗਲ ਫੋਰਮ 'ਚ ਆਉਣੇ ਆ ਬੱਚੇ। ਔਰ ਮੇਨ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਲਿਸਨ, ਔਨਲਾਈਨ ਸਟੂਡੈਂਟਸ, ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਵਿਊ ਸਕੋਰ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਉਹਦਾ ਵਿਦ ਨੇਮ ਸਕਰੀਨਸ਼ੋਟ ਲੈ ਕੇ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜਾ ਪੰਜਾਬੀ ਦਾ ਗਰੁੱਪ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ ਕਲਾਸ ਦਾ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਸੈਂਡ ਕਰਨੇ ਆ, ਠੀਕ ਹੈ। ਉਹਦੇ 'ਚ ਸਬਮਿਟ ਕਰਵਾਉਣਾ ਆਪਾਂ ਸਕਰੀਨਸ਼ੋਟ ਲੈ ਕੇ, ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਬਿਲਕੁਲ ਕਲੀਅਰ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਕਿੰਨੇ ਕਿੰਨੇ ਮਾਰਕਸ ਆਏ ਆ। ਔਰ ਸੋਚ ਸਮਝ ਕੇ ਕਰਨਾ, ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਅਸੈਸ ਕਰਨਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਿੰਨੇ ਮਾਰਕਸ ਲੈਂਦੇ ਹੋ, ਕਿਉਂਕਿ ਬੜੀ ਅੱਛੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਲਾਸ ਅਟੈਂਡ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਔਨਲਾਈਨ ਆਫਲਾਈਨ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਸਭ ਕੁਝ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਸੁਣਿਆ ਹੋਇਆ, ਤੁਸੀਂ ਆਂਸਰ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਸੋਚ ਸਮਝ ਕੇ ਕਰਨੇ ਹਨ ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਸ਼ਨਸ ਕਈ ਵਾਰੀ ਕਨਫਿਊਜ਼ ਵੀ ਕਰਨ ਵਾਲੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ। ਘੁਸਰ ਮੁਸਰ ਕਰਨਾ, ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨੀਆਂ, ਜਿਵੇਂ ਮਾਤਾ ਪਿਤਾ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਡੈਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਸਨ ਕਿ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਬਾਹਰ ਭੇਜਣਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਭੇਜਣਾ, ਘੁਸਰ ਮੁਸਰ ਕਰ ਰਹੇ ਸਨ, ਠੀਕ ਹੈ। ਬੱਚੇ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਖੇਡਣ ਲਈ, ਪੜ੍ਹਨ ਲਈ, ਮੈਚ ਦੇਖਣ ਲਈ, ਕੋਈ ਵੀ ਰੀਜ਼ਨ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਘੁਸਰ ਮੁਸਰ ਕਰ ਰਹੇ ਸਨ, ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਗੱਲਾਂ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ ਕਿ ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਸਕੂਲ ਅਟੈਂਡ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ, ਸਕੂਲ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ। ਘੁਸਰ ਮੁਸਰ ਕਰਨਾ, ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨੀਆਂ। ਨੈਕਸਟ, ਘੱਟੇ ਕੋਡੀਆਂ ਰਲਾਉਣਾ, ਘੱਟੇ ਕੋਡੀਆਂ ਰਲਾਉਣਾ, ਗੱਲ ਨੂੰ ਐਵੇਂ ਹੀ ਗਵਾ ਦੇਣਾ, ਐਵੇਂ ਹੀ ਗਵਾ ਦੇਣਾ, ਮੀਨਸ ਗੱਲ ਤੇ ਕੋਈ ਅਸਰ ਹੀ ਨਾ ਕਰਨਾ। ਗੱਲ ਨੂੰ ਐਵੇਂ ਹੀ ਗਵਾ ਦੇਣਾ ਕਿ ਗੱਲ ਨੂੰ ਸਮਝਣਾ ਹੀ ਨਾ,
कि उसनूं पढ़ाई बारे समझाया, उन्हें कट्टे कोटियां रला छड़िया, उसनूं डॉक्टरी विच दाखला लेने लई मेहनत कर ली, क्या उन्हें तो कट्टे कोटियां रला छड़िया, उसनूं बिजली का बिल देने लई क्या तो उन्हें कट्टे कोटियां रला छड़िया, जिहदे करके बहुत सारा जुर्माना भी देना पिया बाद च। कई वारी किसी चीज़ की आपां परवाह नहीं करते, ठीक है, एवें ही आपां कन्न केसल मार दें, जिहनूं कहिंदे कन्न केसल मारना भी हुंदा, परवाह ही ना करनी, गल नूं एवें ही गवा देना। नैक्सट वन इज घ्यो खिचड़ी होना, रल मिल के रहना, हुण एक अर्थ आ जांदा रल मिल के रहना, घ्यो खिचड़ी होना जे ऑप्शन दिता तां, जे घुल मिल के रहना हुंदा, घुल मिल के रहना भी मुहावरा, खंड खीर होना भी मुहावरा, तीन मुहावरे एक जे है, इन्हां दे तिन्हां दे लिखो मीनिंग, तुसीं इहनूं लिखना खखा भाग भी तुहाडे सिलेबस च है, खंड खीर होना, घुल मिल के रहना ते घ्यो खिचड़ी होना, तिन्हां दे अगे लिखो मुहावरे दा अर्थ, एक मिक होके रहना। हुण इह नहीं है कि पर्टिकुलर रल मिल के रहना वर्ड ही आ सकता, इहदी थां ते वर्ड की आ सकदा, एकता विच रहना भी हो सकता, एक मिक होके रहना भी हो सकता, ठीक है ना, एक मिक होके रहना दा मुहावरा की होएगा, घ्यो खिचड़ी होना, इकट्ठे होके रहना भी हो सकता, ठीक है, इकट्ठे होके रहना एक मुहावरा नहीं है, एक ही है अर्थ है, किहड़े मुहावरे दा अर्थ है, घ्यो खिचड़ी होना, घुल मिल के रहना, खंड खीर होना, ये किन्ने अर्थ हो गए, किन्ने अर्थ हो गए, रल मिल के रहना, एक मिक होके रहना, एकता विच रहना, इकट्ठे मिल के रहना, ठीक है, समझ आ गई। वो सारे भैन भरा, सारे भैन भरा डैश रहिंदे हन, मुहावरा भरो लिसन, उस सारे भैन भरा डैश होके रहिंदे ने, ऑप्शन दित्तियां होईयां ने, घुल घुल के रहिंदे ने, घुल मिल के रहिंदे ने, ठीक है, दैन खंड खीर होके रहिंदे ने, फिर दो ऑप्शन दे दोगे, ऊड़ा ते ईड़ी ऑप्शन, दोनों करैक्ट ने, जां कोई भी नहीं, एक टिक करने, दो होए तो फिर दो भी कर सकते, जे पर दो ते ही उन्होंने ऑलरेडी जो तुसी रिस्पोंस देना तो दो ते ही आंसर ते टिक होया होएगा, तो फिर तुसी दो ते ही करोगे ना, इदां दा रेयर आंदे है क्वेश्चन, ऑप्शन आंदियां ने ऊड़, फिर ऑप्शन आंदी है लिसन, लास्ट ऑप्शन आंदी है ऊड़ा ते ईड़ी दोवें ही इस तरह आंदा, ठीक है, लिसन। नैक्सट है घर सिर ते चुकना, रोला पाना, घर सिर ते चुकना, बहुत रोला पाना, बहुत रोला पाना, मुहावरा दा वाक दिता होया, उहदे च मुहावरा भरना तुसी इजीली भर सकते हो, कि कोई चीज ना मिलती हो ना बच्चे घर सिर ते चुक लेंदे ने, घर सिर ते चुकना, बहुत रोला पाना। अगला मुहावरा देखो, घर दा मूंह दूजे पासे लाउणा, हुण इक वर्ड दित्ता घर, ठीक है, इहदा मुहावरा पूरा करना तो कोई भी मुहावरा पूरा कर सकदे हो, पर यह देखना है कि उहदा मीनिंग निकलदा होवे, क्योंकि घर पूरा करना भी हुंदा है, घर करना भी हुंदा है, घर दा मूंह दूजे पासे लाउणा भी हुंदा है, घर फूक तमाशा देखना भी हुंदा, पर जे नाल वर्ड दिता होया घर फूक, फिर तुसी तमाशा वेखना, जे नाल दिता होया वर्ड घर दा मूंह, फिर आना है दूजे पासे लाउणा, जे दिता होया घर सिर ते चुकना है, समझ आ गई। टू वर्ड दिते है तो मुहावरा सही है, जे कल्ला घर ते कोई मुहावरा लिखना तुसी तो जिहड़ा तुहानूं सही नजर आंदा होएगा, फॉर एग्जाम्पल उत्थे दे दिता घर भरना, घर करना, घर छड़ना, उत्थे आना की है घर करना, ठीक है, क्लियर है बेटे, दो दिते हो तो फिर लास्ट ऑप्शन दिती होगी कि उड़ा ते ईड़ी ऑप्शन दोवें ही, फिर उन्हों करैक्ट करो, ठीक है बच्चे। घर का मूँह दूजे पासे लाना, घर बर्बाद करना, घर बर्बाद करना, कोई भी माड़ी किसी नूं हैबिट पै गई है ना, कोई भी माड़ा काम कोई करन लग गया है तो उहदे करके घर दा मूंह दूजे पासे लग जांदा है, जुए दी आदत है, शराब दी माड़ी आदत है, नशाखोरी है, पैसे नूं उजाड़ा है, समय दी बर्बादी है,
तो घर तो बर्बाद होना ही है, कर्जिया विच फसना है, घर का मूँह दूजे पासे लग गया, कोई बहुत ज़्यादा खर्चा कर देता, किसी विआह शादी ते खर्चा इन्ना हो गया कि घर का मूँह दूजे पासे लग गया। हाँ, कोई बीमारी ऐसी आ गई है, कोई लाइलाज बीमारी घर के जी नू किसी नू आ गई है, वो भी तो ऐसी बीमारी चिमड़ी है, इन्ना पैसा लग गया कि घर का मूँह दूजे पासे लग गया, घर ही बर्बाद हो गया। नेक्स्ट वन इज घर का राज समझना। नेक्स्ट वन इज घर का राज समझना। घर का राज समझना कानून के विरुद्ध अपनी मन मर्जी करनी। हुण कुछ एक बच्चे है, देखो ऑनलाइन क्लासेस ला रहे हैं, कोई 15 मिनट बाद ज्वाइन करता है, कोई क्लास ओवर होने ज्वाइन करता है, तो अपना घर का राज ही समझिया। फिर इनू कहें घर का राज समझा, जो मर्जी ज्वाइन कर लो, जो मर्जी लैफ्ट कर जो, इनू कहें घर का राज समझना। कोई कानून की परवाह ना करनी, कोई नियमों फॉलो ना करना, नियमों तो परे हट के अपनी मन मर्जी करनी, कानून के विरुद्ध नियमों के विरुद्ध मन मर्जी करनी। एदा मीनिंग यह है, नियमों के विरुद्ध कानून के विरुद्ध मन मर्जी करनी। ते अजकल दे बच्चे तो यही करते हैं, घर का राज ही है, जिते दिल किता चले गए, जिते दिल किता छड गए। कई तो जिहड़े नौकरी तो फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं, वो नौकरी छड जाते कि घर का राज ही है, कोई नौकरी इदां ही मिल जाती है जिवें। नेक्स्ट घालना घालनी, घालना घालनी। हाँ जी, यदा एग्जैक्ट मीनिंग की होएगा, घालना घालनी। मेहनत करनी जा संघर्ष करना। देखो माता पिता घालना घालते हैं कि बच्चों की जिंदगी बनानी है, संघर्ष करना, इन्हों कुर्बान करना नहीं दे सकते। कुर्बान करना तो एक फील्ड हो जाएगा कि पर्टिकुलर देश भक्ति के फील्ड में आएगा कि देश भगतों ने घालना घाली। घालना का मतलब है संघर्ष किया। किसान भी घालना घालते हैं, खेतों में फसल पैदा कर ली, बच्चे भी घालना घालते हैं पढ़ाई विच कामयाबी ले, दिन रात मजदूर लोग घालना करे, हर कोई इंसान, क्योंकि जिंदगी एक लंबा संघर्ष है, लाइफ इज अ स्ट्रगल। ठीक है, जिंदगी च हर एक ने घालना घालनी है कुछ अर्न करन ले, जिंदगी नू खूबसूरत बनान ले। हर कोई घालना करदा, तुसी अपने पेरेंट्स नू देखदे हो किन्नी घालना घालदे है कि बच्चों नू किसी चीज की कोई कमी ना आ जाए। हुण एक बच्चों का टाइम आएगा कि उन्होंने भी घालना घालनी पैनी है, जे वह पढ़े लिखे ने कि घालना तां भी घालनी पैनी है कि अपने पेरेंट्स को भी खुशी देनी, अपने रिस्पोंसिबिलिटीज नू भी निभाना है। हर कोई घालना घालदा है, संघर्ष करना, मेहनत करनी। नेक्स्ट है, नेक्स्ट कुंडी खोलनी। कुंडी नहीं है इतने, कुंडी है कग्गे नाल। भेत भेत दसना, राज दसना अपनियां नू, इक दस दिया कई बारी जिहड़े दोस्त मित्र है उही साडे लई सब तो वध के हुंदे ने कि जिहड़ी गल आपां अपने माता पिता नाल भी नहीं शेयर कर सकते, अपने भैन भरावां नाल शेयर नहीं कर सकते, अपने दोस्तां मित्रां नाल करदे हां। यार मैं तैनूं अपनी जिंदगी दी अज कुंडी खोलन लगा कि मैं किन्नी परेशान हाँ, किन्ने मैं मुश्किलां चों लंघ रहा। ठीक है, जिथे तुसीं ब्लाइंड फेथ करदे हो, अपने पेरेंट्स नाल नहीं तुसीं कोई राज दी गल दस सकते, अपने भैन भरावां नूं नहीं दसदे, झिझकदे हो। इदां दियां भी कोई जिंदगी दे राज हुंदे आ जिहड़े तुसीं सिर्फ अपने वफादार दोस्तां मित्रां नाल ही शेयर कर सकते हो कि यही मेरा एक जिंदगी दा पक्का दोस्त है जिन्ना मैं सारी गल शेयर कर सकदा। ठीक है, कुंडी खोलना, भेत दसना, भेत राज, राज। नेक्स्ट घर पूरा करना। एक हुंदा घर करना, एक हुंदा घर पूरा करना, तसली करा देनी। घर पूरा करना, घर करना का मतलब है असर करना, जिवें अध्यापक की सिक्ख्या घर कर, मेहनत करने नाल ही फल मिलता, मेहनत करने नाल ही फल मिलना। हाँ जी, असर करना, एक ही हो रहा, घर करना, असर करना, घर पूरा करना, तसली करा देनी।
उन्हें नौकरां दे विच बराबर पैसे वंड के घर पूरा कर दिता, उन्हें अपने पुत्रां दे विच जमीन जायदाद बराबर वंड के घर पूरा कर दिता, किसी नाल कोई वितकरा नहीं किया, घर पूरा करना तसली करा दी। एक घर करना अध्यापक की सिक्ख्या है, गुरु जी की सिक्ख्या है, वड्डियां की सिक्ख्या, वड्डियां की नसीहत है, घर कर गई कि जिंदगी कामयाबी लैनी तो मेहनत करनी पैनी। नैक्सट वन इज नैक्सट बेटे घुन लगना रोग लगना, घुन लगना रोग लगना। मिलावटी चीजा खाने अजकल बीमारियां अंदर वा अंदर घुन लगा दिंदियां ने। आपां कहिंदे ना कई बीमारियां दा घुन लग जांदा अंदर पता ही नहीं चलता, ते कैंसर वर्गी बीमारी अजिही बीमारी है जिहड़ी नाल अंदर घुन लग जांदा जिहदा इलाज होना भी मुश्किल है। कैंसर की बीमारी नाल अजिहा घुन लग जांदा कि बंदे का बचना ही मुश्किल हो जाता जे इनिशियल स्टेज से ना पकड़िया जाए। तुहानूं ऐसी बीमारी है ना मुराद बीमारी। ते एक घुन लगना का मतलब होंदा रोग लगना, जिन्हां दे कोई बच्चे उन्हां दा साथ बुढ़ापे छड़ जाणगे कि बुजुर्गां नूं तां अंदर अंदर ही घुन लग गया क्योंकि उन्हां दे बच्चे उन्हां दा साथ छड़ गए, बेचारे पता नहीं रिड़क रिड़क के जिंदगी बतीत कर रहे, ये भी घुन लगना है। अजिहा रोग लग जाणा कि अंदरों अंदर ही दुखी होना, अत दा दुखी होना, वह भी रोग नालों घट थोड़ी है, वह भी जिंदगी नूं घटांदा है। जदों कोई अपने ही साथ छड़ जा वह भी किसी बीमारी नालों घट नहीं है, वह भी घुन लगता है। घुन समझे हुंदा की है, जिवें बरसाती मौसम है ना, अजकल चनिया नूं किसी दालां नूं घुन लग जाता है, अंदरों अंदर ही जड़ी कोई कीड़ा है ना जिहड़ा निक्का जिहा, वह अंदरों अंदर ही उन्हूं आटा बनाई जाता, घुन लगना ना कि अंदरों अंदर ही इंसान खाधा जाता। कोई चीज़ देखते हो ना कि पुराने जड़े चने होन जां राजमा होन कोई भी दालां होन उन्हां नूं घुन लगता जाता, वह आटा बनदियां जांदियां ते वह यूज च नहीं आंदियां कि खाण योग नहीं है। कणक नूं घुन लग जांदा, आटे नूं भी घुन लग जांदा, अगों आटे नूं घुन लगना अंदर सुसरी पैदा हो जाती है, उन्हूं कहिंदे घुन लगना। कोई चीज है जिहड़ी यूज च ना आए। नैक्सट वन इज घरों घट हो जाना, घरों घट हो जाना, किसी थां दा ना रहना, कोई टिकाणा ना रहना, घरों घट हो जाना, घट घाट घट का पानी पीना लग गया, घरों घट हो जाना, कोई टिकाणा ना रहना। उसने अपने माता पिता नाल विगाड़ लिया, घर छड़ गया, हुण तां घरों घट हो गया, उन्हूं तां कितें भी नहीं थां मिलदी पई। घरों घट हो जाना, जिहड़े अपने माँ बाप नाल विगाड़ लैंदे ने, घर छड़ के गुस्से च चले जांदे ने, फिर किसे पासे ते नहीं रहिंदे, कोई आसरा नहीं मिलदा, कि रिश्तेदारां दे घर एक दो दिन रह लैणगे, आखर ते तां फिर अपने घर की याद आनी है, पर घर आण किहड़े मूँह नाल वापस जिन्हों घर नूं छड्ड ही दित्ता। एक बारी जिहड़े बच्चे अपने माता पिता का साथ छड़ के घरों चले जांदे ने, वह घरों घट हो ही जांदे ने, किसे पासे दे नहीं रहिंदे। नैक्सट है घाट घाट का पानी पीना। हुण घाट घाट वर्ड आया, उहदे अगे तुसीं मुहावरा पूरा करना है, जिवें घाट घाट का पानी पीना, हाँ थां थां ते नौकरी करनी, तजर्बेकार होना कि उन्हों तू बुद्धू नहीं बना सकता, जां तू उहदी सलाह लै क्योंकि उन्हें घाट घाट का पानी पीता है, उन्हों पता है कि जिंदगी विच किदां विचरना। घाट घाट का पानी पीना, तजर्बेकार होना भी हो सकता, थां थां ते नौकरी करना भी हो सकता, कि पिछले दो साल तो वह घाट घाट का पानी पी रहा, एक थां ते उहदी नौकरी टिकी नहीं है, ट्रांसफर बड़ी छेती हो रही है, बदली बड़ी छेती छेती हो रही है, उन्हूं कहिंदे घाट घाट का पानी पीना, थां थां ते नौकरी करनी, जां तजर्बेकार होना। जे मुहावरा पूरा करने आ जाए घाट घाट का पानी पीना, घाट घाट ते भटकना भी हो सकता, घाट घाट का पानी पीना, घाट घाट ते सिर मारना, की आएगा एग्जैक्ट मीनिंग, एग्जैक्ट मुहावरा घाट घाट का पानी पीना, जे तुसी सुनिया होया, ठीक है, मुहावरा पूरा करो आया। फॉर एग्जाम्पल जिवें घर का मूँह हर पासे लाना, घर का मूँह एक पासे लाना, घर का मूँह पिछे लाना, घर का मूँह दूजे पासे लाना, की है जे तुसी सुनिया क्लास, घर का मूँह दूजे पासे लाना, क्योंकि मिलदियां जुलदियां ऑप्शन है, एक पासे लाना, हर पासे लाना, अगे लाना, पिछे लाना, कि दूजे पासे लाना,
ਘਰ ਦਾ ਮੂੰਹ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਲਾਉਣ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਆਪਸ਼ਨਸ ਆਣੀਆਂ ਹਨ। ਨੈਕਸਟ ਵਨ ਇਜ਼ ਘੜੀਆਂ ਪਲਾਂ ਦਾ ਹੋਣਾ, ਘੜੀਆਂ ਪਲਾਂ ਤੇ ਹੋਣਾ, ਘੜੀਆਂ ਪਲਾਂ ਤੇ ਹੋਣਾ ਕੀ ਹੋਏਗਾ ਇਹਦਾ ਮੀਨਿੰਗ? ਯੈਸ ਬੇਟੇ, ਘੜੀਆਂ ਪਲਾਂ ਤੇ ਹੋਣਾ ਕੀ ਹੋਏਗਾ ਮੀਨਿੰਗ? ਉਹ ਘੜੀਆਂ ਪਲਾਂ ਤੇ ਹੋਣਾ ਮਰਨ ਕਿਨਾਰੇ ਹੋਣਾ, ਮਰਨ ਕਿਨਾਰੇ, ਕਿ ਉਹਦੀ ਬਿਮਾਰੀ ਹੁਣ ਲਾ ਇਲਾਜ ਹੋ ਗਈ, ਉਹ ਤਾਂ ਹੁਣ ਘੜੀਆਂ ਪਲਾਂ ਤੇ ਹੈ। ਸਾਡੇ ਘਰ ਦੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਹੁਣ ਤਾਂ ਘੜੀਆਂ ਪਲਾਂ ਦੇ ਮਹਿਮਾਨ ਨੇ, ਕੀ ਪਤਾ ਕਦੋਂ ਬੁਲਾਵਾ ਆ ਜਾਏ। ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਕਹਿ ਦਿੰਦੀ ਹਾਂ ਨਾ, ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਬੈੱਡ ਰਿਡਨ ਹੋ ਜਾਏ ਕਿ ਉਹ ਬੈੱਡ ਤੇ ਹੀ ਨਾਲ ਉੱਠਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਬਿਲਕੁਲ, ਹੁਣ ਤਾਂ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਘੜੀਆਂ ਪਲਾਂ ਦਾ ਮਹਿਮਾਨ ਹੈ। ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਵੱਲੋਂ ਕਦੋਂ ਸੱਦਾ ਆ ਜਾਏ ਕਿ ਇੰਨੇ ਬਿਮਾਰ ਨੇ ਉਸੇ ਦਾਦਾ ਜੀ ਜਾਂ ਸਾਡੇ ਘਰ ਦੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਕਿ ਉਹ ਤਾਂ ਹੁਣ ਘੜੀਆਂ ਪਲਾਂ ਤੇ ਹਨ। ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਿੱਚ ਮਰਨ ਕਿਨਾਰੇ ਹੋ ਜਾਣਾ, ਮਰਨ ਕੰਢੇ ਹੋਣਾ। ਨੈਕਸਟ ਵਨ ਇਜ਼ ਘੱਟਾ ਉਡਾਉਣਾ। ਇੱਕ ਹੁੰਦਾ ਘੱਟਾ ਛਾਨਣਾ, ਇੱਕ ਹੁੰਦਾ ਘੱਟਾ ਉਡਾਉਣਾ। ਘੱਟਾ ਉਡਾਉਣਾ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਖੱਖਾ ਪਾ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ, ਬਦਨਾਮੀ ਕਰਾਉਣੀ, ਬਦਨਾਮੀ ਕਰਾਉਣੀ। ਘੱਟਾ ਉਡਾਉਣਾ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਤਾਂ ਖੱਖਾ ਭਾਗ ਚ ਮੁਹਾਵਰਾ ਦੱਸ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿਹੜਾ ਕੀਤਾ ਸੀ? ਖੇ ਉਡਾਉਣਾ, ਖੇ ਉਡਾਉਣਾ ਮੀਨਸ ਬਦਨਾਮੀ ਕਰਾਉਣੀ। ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਗਲਤ ਰਸਤੇ ਤੇ ਤੁਰ ਪੈਂਦੇ ਨੇ, ਗਲਤ ਟਰੈਕ ਤੇ ਚੱਲ ਪੈਂਦੇ ਨੇ, ਕੁਰਾਏ ਰਸਤੇ ਤੇ ਭਟਕਦੇ ਨੇ, ਬੁਰੇ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਖਾਨਦਾਨ ਦੀ ਬਦਨਾਮੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ? ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਘੱਟਾ ਪਵਾ ਦਿੱਤਾ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ, ਘੱਟਾ ਉਡਾ ਦਿੱਤਾ, ਉਡਾਈ ਖੇ ਉਡਾ ਦਿੱਤੀ, ਖਾਨਦਾਨ ਦੀ ਮੀਨਸ ਬਦਨਾਮੀ ਕਰਾ ਦਿੱਤੀ। ਵੀ ਇਹਨੂੰ ਇਹ ਵੀ ਨਾ ਖਿਆਲ ਆਇਆ ਕਿ ਆਪਣੇ ਮਾਤਾ ਪਿਤਾ ਦਾ ਖਿਆਲ ਨਹੀਂ ਆਇਆ, ਆਪਣੇ ਖਾਨਦਾਨ ਦਾ ਖਿਆਲ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਗਲਤ ਡਾਇਰੈਕਸ਼ਨ ਵੱਲ ਤੁਰ ਪਏ ਆ। ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਘੱਟਾ ਉਡਾਉਣਾ, ਖੇ ਉਡਾਉਣਾ। ਇੱਕ ਹੁੰਦਾ ਖੇ ਛਾਨਣਾ ਤੇ ਘੱਟਾ ਛਾਨਣਾ, ਉਹ ਸੇਮ ਮੀਨਿੰਗ। ਭਟਕਦੇ ਫਿਰਨਾ ਨੌਕਰੀ ਲਈ, ਭਟਕਦੇ ਫਿਰਨਾ। ਬਾਕੀ ਆਪਾਂ ਬੇਟੇ ਨੈਕਸਟ ਕਲਾਸ ਕਰਾਂਗੇ, ਅੱਜ ਦਾ ਟੈਸਟ ਸਭ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਅਪੀਅਰ ਹੋਣਾ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ ਬੇਟੇ।